मध्य प्रदेश मानसून अपडेट। 5 संभागों का फिर बिगड़ेगा मौसम, छाएंगे बादल, बारिश, बिजली, ओलावृष्टि का अलर्ट। जी हां, आप सभी के लिए बता दें, नए सिस्टम से आज फिर बिगड़ेगा मौसम। भोपाल, इंदौर सहित 5 संभागों में बारिश होने का अलर्ट जारी कर दिया गया। प्रदेश में चलेंगी 40 से 50 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं। अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से आ रही नमी के चलते शुक्रवार शनिवार का मिजाज बदला रहा है और इस दौरान भोपाल, इंदौर सहित पूरे प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में बादल छाएंगे और गरज चमक के साथ हल्की से मध्यम बारिश होगी। कुछ स्थानों पर ओले गिरने और 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने के भी आसार बताए गए हैं। मध्य प्रदेश मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ और साइक्लोनिक सर्कुलेशन के असर से 27-28 दिसंबर को आंधी के साथ प्रदेश के उत्तर पश्चिम और मध्य क्षेत्र में हल्की से मध्यम बारिश, ओले गिरने की संभावना है। इस दौरान से हवा की रफ्तार 30 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे दर्ज की जा सकती है। खास करके भोपाल, इंदौर, नर्मदापुरम, सागर और जबलपुर संभाग में ओले भी गिर सकते हैं। आप सभी के लिए बता दें, शुक्रवार शनिवार को इन जिलों में बादल, बारिश, ओले का अलर्ट जारी किया गया है। नर्मदापुरम, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, मंदसौर, नीमच, गुना, शिवपुरी, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, टीकमगढ़ और निवाड़ी में बारिश है तो सागर, पांडुआ, मंदसौर, नीमच, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, ग्वालियर, दतिया, भिंड, मुरैना, श्योपुर कला, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, भोपाल, विदिशा, राजगढ़, खरगोन, अलीराजपुर, झाबुआ, धार, इंदौर, रतलाम, उज्जैन, देवास में गरज चमक के साथ हल्की बारिश। तो वहीं मंदसौर, नीमच, गुना, शिवपुरी, ग्वालियर, दतिया, श्योपुर कला जिलों में कहीं कहीं वज्रपात और झंझावात की चेतावनी है। भोपाल, विदिशा, रायसेन, सीहोर, राजगढ़, रतलाम, इंदौर, उज्जैन, छतरपुर जिले में कोहरा। भोपाल, इंदौर, नर्मदापुरम, जबलपुर संभाग के जिलों में कहीं कहीं ओले गिरने की संभावना है। रायसेन, नर्मदापुरम, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, बड़वानी सहित अन्य जिलों में बारिश के साथ ओले भी गिरेंगे। मौसम विभाग का क्या है अपडेट? मध्य प्रदेश मौसम विभाग के अनुसार वर्तमान में उत्तर पश्चिम भारत के ऊपर जेट स्ट्रीम, पंजाब एवं उसके आसपास की हवा के ऊपरी भाग में चक्रवात और एक प्रभावी पश्चिमी विक्षोभ अफगानिस्तान के आसपास द्रोणिका के रूप में सक्रिय है। बंगाल की खाड़ी में मौजूद अति कम दबाव का क्षेत्र कमजोर पड़ने के बाद हवा के ऊपरी भाग में चक्रवात के रूप में बना हुआ है। इन सभी मौसम प्रणालियों के असर से बारिश, बादल, बारिश, ओले और बिजली चमकने की स्थिति बन रही है। इस दौरान 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती हैं। 30-31 दिसंबर से मौसम साफ होने के कारण एक बार फिर न्यूनतम तापमान में गिरावट होने लगेगी। ये मध्य प्रदेश मानसून से संबंधित बड़ी अपडेट थी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।